फ्रेंड, मैं न्यूरोथेरेपिस्ट अशोक निराला। वेलकम टू माय चैनल इंडिया हेल्थ। आज आप लोग के सामने वो टिप्स लाया हूँ जिससे सभी लोग बहुत परेशान रहते हैं, जल्दी ठीक नहीं होते हैं। वो है नज़ला। तो आइए, जैसे कहते हैं कि जो आपका है चाहे उसको लाख अच्छा मिल जाए वो आपका ही रहेगा, और जो आपका नहीं है उस पर आप जान लुटा देंगे फिर भी एक दिन वो आपको छोड़कर चला जाएगा। तो ऐसे ये नज़ला है, ये विरासत में आपको नहीं मिली है कि जो आपके पास रहेगी, वो भी आपको छोड़कर चला जा सकता है। तो आइए उस नज़ले के ऊपर हम बात करते हैं। नाकों से छींक आते हैं, पानी आते हैं, हमेशा नाक से पानी गिरते रहते हैं, और छींक वगैरह, खांसी वगैरह सब कुछ आते हैं। कैसा भी करके नज़ला होगा, एलर्जी होगा, वो आपका ठीक हो जाएगा। तो बस आपको करना क्या है, एक आता है महालक्ष्मी विलास रस, आपको लेना है महालक्ष्मी विलास रस, और एक मगर ध्वज वटी आता है, ये दोनों ले लेंगे, दो दो गोली लेंगे। और ये किसके साथ लेना है आपको? झंडू केसरी जीवन के साथ। झंडू केसरी जीवन एक लिक्विड आता है, 1 चम्मच वो लेंगे आप, उसके साथ में दो दो गोली लेना है सुबह शाम आपको। और देखेंगे थोड़े ही दिन में आपकी एलर्जी, आपकी जो भी नज़ला वगैरह है, गांव में इसे इसनोफिलिया कहते हैं, ऐसा छू मंतर हो जाएगा कि आप कभी सोचे भी नहीं होंगे। तो आप एक बार अवश्य आजमाएं और पूरी तरह से आप स्वस्थ हो जाएं। हेल्प नंबर 9323481762। थैंक्स।